JAM क्या होता है? जैम, राइट। अब आप सोचेंगे इसमें क्या बड़ी बात है, तो मैं आपको इसी के अंदर छुपा हुआ आज एक साउंड बताने वाली हूँ। जब आपने जैम बोला तो आपने शायद नोटिस किया है कि आपका मुंह बंद होता है। फिर से बोल के देखिए, जैम, राइट। शायद आपका भी कुछ ऐसा ही होगा। और अगर आपने या आपके बच्चों को सिखाया है कि एम का साउंड म होता है, आप खुद ही देख लीजिए कि जब आपने जैम बोला एंडिंग में एम था तो आपका मुंह बंद हुआ था, जैम जैम। तो फिर ये तो कॉन्ट्राडिक्ट हुआ, ये तो पॉसिबल ही नहीं है कि एम का साउंड म होता है, क्योंकि एम का साउंड करेक्ट फोनेटिक साउंड होता है इसीलिए मंकी में आप मुंह खोल करके नहीं बोलते हैं। जब आप मंकी बोलते हैं तो आप बोलते हैं मंकी, मंकी। होप यू लाइक द वीडियो। अगर आपके लिए कुछ नया है तो कमेंट करके ज़रूर बताइए। आप मुझसे कुछ जानना चाहते हैं तो वो आप कमेंट कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा, और वीडियो देखने के लिए थैंक्स।